अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अमन। मैं हूँ बेंगलुरु से। ये जागवार की XF है, 2 लीटर डीजल इंजन है इसका। गाड़ी में मिसफायर और वाइट स्मोक आ रहा था गाड़ी के एग्जॉस्ट से। तो हमें स्कैन किए तो स्कैन करने में नो फॉल्ट कोड दिखा रहा था। तो हमें खोले इसका इंजेक्टर, खोल के दिए सर्विस होके आया तो फिर डाले इसमें। तो फिर गाड़ी में मिसफायरिंग और वाइट स्मोक आ रहा था गाड़ी से। उस टाइम कस्टमर ने टर्बो का कोर चेंज किया था क्योंकि टर्बो सीज हो गया था गाड़ी का। और टर्बो सीज हो जाने पर गाड़ी के टर्बो से ऑयल आ रहा था जो कि जाके स्टोर हो गया इंटरकूलर में स्टोर हो गया था। सो ऑयल जा रहा था सीधा इंकलेट में ऑयल जा रहा था तो वो बर्न हो रहा था, तो इसलिए गाड़ी में वाइट स्मोक आ रहा था। तो स्मोक का कोई बिग इशू नहीं था हमको, क्योंकि इंटरकूलर और इंकलेट क्लीन करके डाले तो ये स्मोक स्टॉप हो जाएगा, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा स्मोक का। तो जो बिग इशू है वो है मिस फायरिंग का गाड़ी का।